Mr. Devanand, please pick up the phone. Mr. Devanand, please pick up the phone. Mr. Devanand, please pick up the phone. चलो दोस्तों, मैं चैनल को स्टार्ट कर दूँ। सारी समय तो दोस्तों मुझे कमेंट आता देवानंद नाम का रिंगटोन बना दो। मैं को देवानंद नाम का रिंगटोन लेके अगर आपको रिंगटोन को डाउनलोड करना है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में देख रखा है, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप चाहते हो इस तरीके से अपने नाम की रिंगटोन की वीडियो बनाना तो वीडियो कमेंट से कमेंट करके बता देना अपना पीजीएफ का नाम, और जिस दिन आप चाहते रिंगटोन बनाना चाहते हो मुझे कमेंट से बता देना। मैं आपके नाम की रिंगटोन यूट्यूब पर जल्द से अपलोड करने की कोशिश करूँगा। अगर आप मेरे चैनल फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। इसके अलावा इधर पे आपके नाम की रिंगटोन मैं अपलोड करूँगा, आप नोटिफिकेशन जाएगी, आप रिंगटोन को जाकर डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय।